माननीय सदस्यगण, स्वर्णिमा वर्ष पूरा कर चुका है। विश्व के मैं दृढ़ मान्यता के साथ आया हूं कि धारा 370 हटाने में एक सेकंड भी देरी नहीं करनी चाहिए। आज बीजेपी ने इसी संविधान का मर्डर भी किया, डेमोक्रेसी का मर्डर किया। ये संविधान इन्होंने मशकूक कर दिया। 370 भी हटा दिया और धारा 35 से भी हटा दिया। जिस संविधान में दर्ज है, कॉन्स्टिट्यूशन में दर्ज है, उस कॉन्स्टिट्यूशन में ही इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन को खत्म कर दिया। उल्टा हमें बता रहे हैं आपने खत्म कर दिया। वहाँ जाता है और दैट कॉन्स्टिट्यूशनली इट इज साउंड, नो constitutional or legal fault can be found in it, and the government has carefully studied the matter and taken into account all considerations. The chapters हैं इधर जितने हैं वो सब